बैगा मंदाल निवा डेरा मंगी मड़ाते निवा डेरा हेरो गुरुवा अली रेन बसेरा हेरो गुरुवा बैगा मंदाल निवा डेरा बड़ाली मड़ाते निवा डेरा हेरो गुरुवा सिवा रेन बसेरा हेरो गुरुवा बैगा सृष्टि की रचना और पृथ्वी की उत्पत्ति के संबंध में विभिन्न जनजातियों में अलग अलग मान्यताएं प्रचलित हैं। यहाँ गोंड जनजाति की मान्यता के आधार पर पृथ्वी की उत्पत्ति और जीव जगत को बताने का प्रयास किया जा रहा है। तो आइए देखें बस्तर का गुनिया हांडा पृथ्वी की उत्पत्ति के संबंध में कौन सा रहस्य खोल रहा है। पहले हर तरफ जल ही जल था, जल में तैर रहा था तुम्बा, तुम्हें में बैठा था डड्डेपुर का कवासी बायले के साथ। भीमुलदेव चला रहे थे पानी में नागर, जिधर जिधर चलता भीमुल का नागर निकल रही थी जमीन, हो रहा था पृथ्वी का जन्म पाल नार में। चलते चलते भीमुल का हल टकराया तुम्बे से, फट गया तुम्बा तो निकला बाहर डड्डेपुर का कवासी बाले के साथ, और पृथ्वी पर हुई जीवन की शुरुआत।
कहा जाता है कि पृथ्वी की उत्पत्ति के बाद अस्थिर थी पृथ्वी, डोल रही थी जल में निरंतर। नागा बैगा भी हताश, यंत्र मंत्र कोई हो न सका कारगर। पड़ा पेन के आदेश पर किया अज्ञासुर ने उत्पन्न अपनी प्रचंड लपटों से अगरिया को। अग्निपुत्र अगरिया खोज लाया अयस्क, यानी पत्थर में लोहे का अंश, पृथ्वी को करने स्थिर। कवारी लोहा से बनाए 12 खंबे, 12 भाई अगरियों ने उठाकर रखा पृथ्वी को खंबों पर। चले रे खेर माई खेर ठाकुर बाबा, हरदू लाला हमसे है नागा बेगे धरती माता, आज देव परमेश्वर छठो नारायण, माता शंकर महादेव पार्वती माता, अवधनगर के गुरु का नाथ, दोगुन गुरुवा। फिर हुआ आरंभ पृथ्वी पर जीवन का। वनस्पतियों के साथ साथ आए जीव जंतु, मनुष्य। कैसा रहा होगा पृथ्वी का पहला जीवन? क्या था उसका रूप, रंग, आकार? क्या अमीबा जैसा कोशीय, करता हुआ अपना ही विभाजन, बढ़ाता वंश, एक कोशीय जीवन को सिरजता, मिटाता, 84 लाख योनियों के रूपाकारों से गुजरता अपने ही विकास क्रम में? क्या किसी दिन हुआ होगा उभयलिंगी, एक ही देह में नर और मादा, यानी कि आदिम जन का आदि देव, अर्धनारेश्वर महादेव।
सृष्टि में जब था नहीं कोई प्राण रूप, नारद स्वरूप पड़ा पेन था केवल, व्याप्त समस्त ब्रह्मांड में प्राण की तरह। गोंडों का परम विश्वास कि पड़ा पेन ने ही खोजा जल में पृथ्वी का अंश और किया जीवन का आरंभ, किया प्रतिष्ठित स्वयं को साजा तरु में शक्ति रूपा सहित। शिव शक्ति के तेज से सबसे पहले आए भू पर 7 भाई गोंड। 7 भाई गोंड 7 गोत्रों के अधिष्ठाता। उन्हीं से फैलता गया कोयतूर का वंश वृक्ष। आज फिर मरहान नहीं जाओगे? सोने दो मुझे, बहुत कर लिया काम, कुछ तो करूँ आराम। आराम से पेट नहीं भरता और फसल नहीं होगी तो खाएंगे क्या? मुझे मत करो परेशान, तुम करो काम। क्या तुम्हारे नहीं है हाथ पांव? किसान गोंड खेती भूलकर रहने लगा वन्य पशुओं के आखेट में मस्त। सृष्टि से नियमों को करता ध्वस्त, जीवन जगत संत्रस्त। गोठ पड़ा पेन ने किया दंड। 7 भाई गोंड हो गए लोहा गुड़ की गफा में बंद। मच गया कोया कुल में हाहाकार। गुफा में गूंजते अर्थनाद से पसीजा गुरु दोगुन का दिल। मनाया गुरु दोगुन ने पड़ा पेन को गोंडों के उद्धार के लिए। हुआ 8वें भाई लिंगों का अवतार। मैं बड़ा पेन का अंश, राय लिंगों का प्रतिनिधि। मुझे करना होगा गुरु दोगुन की इच्छा का पालन। करना होगा मुक्त गुफा में बंद गोंड भाइयों को। प्रतिष्ठित तभी से लोहागढ़ में पारी कुपार लिंगो। बस्तर में कोतुल गुड़ी का देवता लिंगो पेन। समस्त कलाओं का ज्ञाता, संगीत में रागों का सृजक। पहला गान लिंगों का, पद मुद्राओं का आविष्कारक। पहला नृत्य लिंगों का, भित्तियों पर रंग रेखाओं का अनिवेशक है लिंगो पेन। 16 खंड धरती, 9 खंड आकाश, सभी में भासमान लिंगो पेन। पहले गाड़ी नहीं, गेड़ी बनी। धरती के स्पर्श से ऊपर उठकर पांव को गति देने के लिए पहले पहल कैसे आया होगा मनुष्य के मन में यह विचार, जबकि समझ से कितना अद्भुत रचा था यंत्र मानव ने।
कीचड़ पर पांव की पहली विजय, पोला पर्व पर गेड़ी उत्सव और अंतिम दिन गांव की सीमा पर उसका समर्पण। सुना सुना बिहार बनाइया एक दीना अपन जमी से धान बोना। सुना सुना बिहार बनाइया एक दीना अपन जमीन में धान बोना। सुना सुना बिहार बनाइया एक दीना अपन जमीन में धान बोना। सुना सुना बिहार बनाइया एक दीना अपन जमीन में धान बोना। पहली बार गेड़ी पर चलने और चलने की कोशिश में कितनी बार गिरकर घायल हुआ होगा गेड़ी का आविष्कार। गिरने के डर से तो वो कभी जान ही नहीं पाता गति का अनुभव और रह जाता प्रगति से वंचित। खेला बच्चों खेला खेला रे धीरे चला खेला रे रासे चला रास रासे। खेला बच्चों खेला खेला रे धीरे चला खेला रे रासे चला रास रासे। खेला रे धीरे कितनी ही सभ्यताओं की हमने ही रखी बुनियादें। गुफा जीवन से लेकर सिंधु घाटी सभ्यता के वैभव तक संस्कृतियों का हमने ही तो किया विस्तार। आग से लेकर लोहे तक की पहचान, पेड़ पौधों से लेकर जड़ी बूटियों तक की पहचान हमने ही की। पशुओं को पालतू बनाया, खेती की, फसलें उगाई। कितनी ही विधाओं के जनक, कितनी ही कलाओं के प्रवर्तक। करोड़ों वर्षों की अर्जित हमारे अनुभवों को तुमने हत्या कर तुम बन गए ज्ञानी। जिसे तुम कहते हो आदि कवि वाल्मीकि, वो भी तो था बालिया भेली। तुमने ही बिगाड़ी हमारी भाषा, ध्वस्त किया धरोहरों को। क्यों बनाना चाहते हो मैं अपने जैसा। प्रकृति की गोद में पलते खिले महलों को गढ़ा हमने। खेला मुझे खेला खेला रे धीरे चला खेला रे अपने सभ्यताओं के बीच जी रहे थे हम अमन चैन से। तुम पीछे से आकर करते गए हमें बेदखल। तुम्हारी कारगुजारियां दर्ज हैं पुरखों के गीतों में। सुनो तो सभी कि कितने दुखी थे वे। छीन कर हमसे रोहतास कर, जो ढाए हम पे अत्याचार। हमें भागकर जाना पड़ा जंगल की ओर, बनाने पड़े छोटे छोटे गांव। केवल उरावों के नहीं, धीरे धीरे सभी गढ़ों पर तुमने कर लिया अपराध और बनाते गए हमें अपनी प्रजा। पूरब से लेकर दक्षिण तक हमारे ही पसीने की गंध है मौजूद। हे राजन, हमारे ही द्वारा बनाए हुए सिंहासनों पर बैठ हमें पिछड़ेपन के नित्य नूतन अभिषक्तों से अभिषिक्त करते तुम्हें नहीं आती शर्म? नहीं आती शर्म, तुम्हें नहीं आती शर्म?
लमझना कहानी मात्र नहीं, गोंड जनजाति में यह है संस्कार परंपरा जो सदियों से चली आ रही। लमझना एक पुरुष जो स्त्री के पिता द्वारा कुछ महीनों, वर्ष, 2 वर्ष के लिए अपने घर में लाया जाता है। इन वर्षों में लमझना अपने आप को पूरी तरह समर्पित कर देता है, घर परिवार की सेवा करता है। कई बार तो पिता के द्वारा परीक्षा भी ली जाती है। यदि सफल हुआ तो पिता अपनी बिटिया के साथ घर की सारी जिम्मेदारियां उसे सौंप देता है ना? कितना रोचक। लेकिन यदि सफल नहीं हुआ तो छुटपन से लिपटी आ रही खरा है, सिखाया आया ने कि घोल में कितना हो अनुपात गोबर, छुही और पानी का। जैसे होता जीवन में सुख, दुख और आंसुओं का मिश्रण हो अनुपात हो सही सही कि घोल से खिल उठे घर के दीवार, फर्श और अंगना, और उकेरे जा सके उम्मीद चिन्हा, और बना सके प्रकृति को घर के हिस्सा। हो छुटपन से चुनती आ रही बाड़ी में भाजिया, जैसे आंखों में उगाए सपने, हर सपने का अलग स्वाद, जैसे हर भाजी का ये बिरहा का गान है कितना मनभावन। अलाप तो जैसे खींची लेता सांसों के तार, सपनों को उकसाता कैसा ये गीत। करोंदे की बाड़ी चुप गया कांटा, तू आजा ढिढोरी के हाट मन में। करोंदे की बाड़ी में चुप गया कांटा, तू आजा ढिढोरी के हाट मन में। तू आजा ढिढोरी के हाट मन में। खरीदेंगे लुगड़ा, सिलवाएंगे पोलका, खरीदेंगे लुगड़ा, सिलवाएंगे पोलका, सिलवाएंगे पोलका, सिलवाएंगे पोलका, सिलवाएंगे पोलका। करोंदे की बाड़ी। कैसे मगर हाट जाएगा मम्मी, गांठ में नहीं कुआड़ी। रात का बासी खाया, पेट का तुप्पा खा ली, प्यार तो बेशुमार, मगर दिल में नहीं कोई उमर। होठों पर आए हंसी कैसे, बोलो तो जरा। हाँ हाँ, करोंदे की बाड़ी में चुभ गया कांटा, आजा ढिढोरी के हाट मन में। हो करुणा मोरो करुणा के पतिरा, प्रभु जी मोरो भिलनी के भगवान। हो करुणा मोरो घट्टी चलाती समोती गा रही गाना, घट्टी की खूंटी पर मजबूत उसकी पकड़, घट्टी का एक पार्ट दूसरे की कर रहा परिक्रमा। जैसे करता है ईश्वर की ब्रह्मांड। हो करुणा मोरो करुणा के पतिरा, प्रभु जी मोरो भिलनी के भगवान। समोती मुट्ठी भर भर अनाज डालती घट्टी के मुंह में, घट्टी पीसती सबको, लगाती हर दाने पर बराबर बल। फिर भी हुआ छल, बचे रह गए कुछ दाने ढीठ धुरी की शरण में। मोरो
रही घट्टी गा रही तन्मय भोर का गाना। घट्टी का एक पाठ कर रहा दूसरे की परिक्रमा। शरणागत हर जगह सुरक्षित, चाहे घट्टी में हो या ब्रह्मांड में। जमोला, ए जमोला, अरे यहाँ माया। आया सांग तो काय करूं? देख तो माया, सूरज निकला है और तू अभी तक सो रही है। रात भी जाना है कि नहीं? हाँ। चल झट ले आटा उठा और सुन, बिहाने सफाई काम जल्दी निपटा लेकर। ठीक है ना आया? जमोला काय होली माया? डॉक्टर बुबा आए जब देखो तब रेस करती है। कुछ नहीं होली से। मैं सोच रही हूँ कि लेकी इतनी बड़ी हो गई, मानता तुझे तो कुछ फिक्र ही नहीं। डॉक्टर बुबा आए काय बोलती? मैं कहाँ बड़ी हुई हूँ, काम भी तो कर रही हूँ। ओ तू तो एबे नोनी लेके आई, तुझे आया तो बस बोलती ही रहती। हो लेकी को ना ऐसे बिगाड़ो तो देखो। जमोला क्यों लड़की के पीछे पड़ी रहती है? अरे मैं उसके पीछे नहीं पड़ी रहती हूँ। मंतर, कल को लड़की को पराए घर भी तो जाना है कि नहीं? अच्छा ठीक है, जा पानी ला। हाँ लाए। अनाज के दानों जैसा बिखर गया मन, काले खेत की मिट्टी भुरभुरी, हाथ आते नहीं दाने और मन भी। धरती से उठकर बादल छा गए आसमान में, टपक रही जो बूंदे आंसू है। अंकुरित फिर होंगे अनाज के दाने, बिखरेंगे फिर काले खेत में मन की तरह। काले खेत में खड़ा बरगद उदास, छुक्कन पर बैठा रामचाच रो रहा लगातार। बिखर गया मन अनाज के दानों सा, टपक रहे आंसू, भीग रहा काला खेत। क्या हो गया तुम्हें? उदास क्यों? सुनी तुम्हारी आंखें बुदबुदाते क्या तुम मन ही मन? कौन सी चिंता खाए जा रही है तुम्हें? पहले तो कभी नहीं थे इतने दुखी। सोचता हूं कि जमोला का बिहाव तो करना ही होगा। अरे तू ठीक बोलती, गाज जसन बड़ी हो गई वो। चिंता तुम्हारी वाजिब है, बोलते तुम ठीक ही हो। करना तो पड़ेगा ही जमोला का बिहाव। भेजना होगा उसे ससुराल। बेटी जाएगी हम दोनों को छोड़कर। अब बेटा तो है नहीं कोई, फिर डर जाएंगे हम तुम इसी तरह उदास और दुखी। इसलिए तो सोचता हूं कि ले आऊं लमझना, फिर बनाकर रख ले घर जमाई। लेकी रहेगी घर में और मिलेगा अपने बुढ़ापे को सहारा। अरे तो बिहाव ही करा दो ना, लमझना कहाँ रखे? अरे तुम समझती नहीं, घर जमाई लाना है, बिना परखे कैसे रख ले उसे? उसे खेती देखनी है, चढ़ना है सल्फी का झाड़, संभालना है गाय गोरू और अपने बुढ़ापे को, बेटा बनकर रहना है उसे। इसलिए लमझना तो रखना ही पड़ेगा। उसे परखेंगे और हम तब करेंगे ब्याह। हाँ ठीक बोलते, लमझना खिलाए हूँ। मानतर कोई लेका है नजर में तुम्हारी? ओ है तो अपनी सुकमती बहनी का लेका बुदरू। बुदरू? ओ। वो सुकमती बहनी के लेका? ओ। अरे इतना बड़ा हो गया लिसो? ओ नहीं तो क्या, अपनी जमोला से 3 साल बड़ा वो। हाँ हो, गोट तो सच है। ओ। बुदरू जमोला से बड़ा है। तो देर काहे करे, जाओ ना कल ही लाओ लमझना अपनी जमोला के लिए।
आयु आओ। तंगिया दे आया। अब जाऊंगा मरहान। भर दे तुम्हें मैं पेज ताकि बिता सकूं तपती दोपहर बैलों के साथ। हाँ। बैल चराने रोता क्यों तू? बड़ा होकर तुझे जाना ही होगा मरान। उगाने होंगे धान, जोतना होगा हल बखर। बुदरू, ये बैल ही होंगी तेरी जिंदगी भर के साथी। कांधे पर नाचेगा टंगिया भी। ताउम्र पुरानी बन मुंह चढ़ाता तुम पे का। अरे आया, मुझे तो जाना है जंगल बैल चराने। भर दे तुम्हें मैं पेज। अब तो गोठान के साथ खेलूंगा वही मितान। अरे अभी तू खेल घर में मुर्गियों के संग और कर रखवाली महू की। जंगल के दुख से मत जोड़ नाता, समझा? पर मुझे तो जंगल जाना है। मुझे बहुत अच्छा लगता है जंगल में बांस की झुरमुट में सुनना कोयल का वो मधुर गीत, सुंदर सुहाना सुगम सा। हाँ आया, मुझे तो जंगल जाना है। इतने आया। गोदवा ले माया, सहले गोदना के पीड़ा कि सह सके जीवन के हर एक कष्ट। तूने पहले भी तो गुदवाया ना गोदना, क्यों आया? जब मैं छोटी थी सब मुग्ध थे मेरी सुंदरता पर, क्यों तूने गुदवाया मेरे चेहरे पर गोदने? अरे हाँ गोदवाए गोदने की सुंदरता छुप सके नीले निशानों के पीछे, कि दिखाई न दे साहबों को, और सलामत रह सके तेरा युवा जीवन। कहाँ आया? क्या इतनी बुरी होती है सुंदरता? नजर बुरी होती है साहबों की, गुदवा ले माया, बचाएगी हर बुरी नजर से। गुदवा ले कि बिरादरी में मिलेगा सम्मान, होंगी प्रसन्न देवता। गुदवा ले माया, बढ़ाएगी अंगों की शोभा, छूटेंगे नहीं कभी गए। माता आया, गुदवा ले बेटा, गुदवा ले बेटा। ओ जमोला किया आया। ओ, तक तो मैं किसे लाया? कौन आए? ए बुदरू आए, सुखमती बहनी का लेका। अब यहीं चिराएगा। हाँ खाएगी। अरे बुदरू, इतना बड़ा हो गिली से। अब ये चले ना बेटा। हाँ हाँ बैठ, मैं तुझे पेश देती हूँ। बैठ बेटा, हाँ बैठ जा, आराम से बैठ। हाँ पेच ला। आरो, दिल लगाकर घर का सब काज करेगा, हो ना बुदरू? हो मामा, करूंगा ना। ओ महाराज जाके आता हूँ, बैठ। हैं? आरो, आया मैं। ओ आ गया बुदरू जमोला का लमझन्ना बनकर, पर देनी होगी उसे परीक्षा अपनी योग्यता की।
साबित करना होगा खुद को अपने कामकाज से लायक घर जमाई होने का। अरे तभी तो हो सकेगा उसका ब्याह जमोला से। कहाँ पीछे ले गई? जल्दी आ। अरे आता रही हूँ, सुनना होगा। ये ले। रुक बता, मुझे एक बात बता ना, तेरे घर में ये कौन लेकर आए? बुबा उसे बुधरू बता रहे थे। बुधरू? हाँ। बुधरू कौन? अरे वही सुखमती बुआ का लेका। अच्छा, सुखमती बुआ का लेकर आए। हाँ। लमझना तो नहीं ला रहे जमोला के बुआ उसके लिए? चल हट, मुझे क्या पता। वो तो डरा डर सा लगा रहता है काम पर। गाय गरू खोलता है, गोबर उठा के गड्ढे में डाल आता है और बुबा के साथ जाता है खेत। अब मुझे क्या पता कि बुबा उसे किस लिए लाए हैं। तेरे काबर पूछा था, हैं? जाके बुबा से काबर नहीं पूछे? ढक। सुन, लमझना तेरा तो तू पूछ, मैं क्यों पूछूं? चल हट पगली। सुन ना, ढेकी में कूटते हुए सोने जैसे पीले धान, या कि घट्टी में पीसते हुए ज्वार। लकड़ी लेने के बहाने ही सही, कभी तो जाओ जंगल ओ बाबू। किसने लगा रखे हैं तुम्हारे सपनों पर पहरे? हमारी जोड़ी तो जन्म जन्मांतर की है बाबू। किसके टोने से बांध रखी भावनाएं कि बेचैन तान बांसुरी की तान आती नहीं तुम्हारे कानों तक। कब से गई नहीं झिरिया पर। ए बुधरो, लकड़ी काटने जंगल नहीं चलना क्या? हो मामा। ओ जल्दी आ। झूले पर पड़ी उदास बांसुरी मेरी, उठाकर होठों पर रख लो बाबोन, कि नदी के पार से पुकारती वो। पसीजा नहीं तुम्हारा दिल, न उठी हूक कि दौड़ी चली आती। अरे कभी तो सुन लो इस बिरहिन बांसुरी की तान, ओ मितान।
जाओ झिरिया के तीर ओ बाबू, के देख सकूं जल में तुम्हारी मोहनी सूरत की झलक। कभी तो सुन लो विरहिन बांसुरी की तान। बुदरू के मन में हुई हलचल। जैसे ही जमोला सामने होती, बुदरू का दिल धुक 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 बाहर को निकल आता। बुदरू लाज करता, पर जमोला से कुछ कह नहीं पाता। लेकिन वो जमोला का पति बन सके, इसके लिए सुकमन का कहना मानता और पूरी ईमानदारी से अपना कामकाज करता। परंतु सुकमन को बुदरू का काम पसंद नहीं आता और बुदरू परेशान। पर जमोला तब भी उसके ख्यालों में। उगने लगे हैं पंख धूप के, हवा की चंचलता होने लगी मुखर। फैलता जा रहा मन का आकाश, झिलमिलाने लगे हैं आंखों में दृश्यमान आकारों के साथ कई मोहक सपने। अनियंत्रित होती जा रही है मेरी भावनाएं, गुनगुनाकर जागने लगी हैं कई सारी कामनाएं। तिलिस्म कैसा है ये मेरी देह के आर पार, मैं खुद से ही अपरिचित जैसे बार बार हर घड़ी एक नया सा अनुभव है तैयार, हर घड़ी एक नया सा अनुभव है तैयार, हर घड़ी एक नया सा अनुभव है तैयार। जमोला, जमोला, हमें ना जमोला, हमें तो से माया हो गए। जमोला, तुम मुझसे ब्याह करोगी ना? बोलो ना जमोला, करोगी ना तुम मुझसे ब्याह? बोलो ना जमोला, ब्याह करोगी ना मुझसे जमोला? बोलो ना जमोला, करोगी ना मुझसे ब्याह? मुझसे ब्याह करोगी ना जमोला? बोलो ना जमोला, करोगी ना मुझसे ब्याह? मुझसे ब्याह करोगी ना? हाँ, करूंगी ना। करोगी ना मुझसे ब्याह? हाँ, करूंगी। करोगी ना मुझसे ब्याह? हाँ, हाँ, करूंगी।
तो चल। जमोल आए। अरे चल तो। बिहनिया की कुवत सूरज देवता तोरे चरणों के प्रभु जी मैं दासी हूँ। बीच नदिया में रह के पियासी हूँ। बीच नदिया में रह के पियासी झिरिया का सूख गया पानी और कुएं का हो गया गंदला। लिए जा रही घड़ा भारी अजब खुमारी। मुझे मालूम नहीं था कि उसकी नजरें चकमक है और मेरा दिल सिमला की रुई। एक रगड़ में लपक लेगी चिंगारी। उसने तो नजर उठाकर देखा नहीं कभी। मेरी ही पकड़ी जाती चोरी हर बार। उसे निहारते हुए और इसी हड़बड़ी में मिल गई आंखें कई बार। बीच नदिया में रह के पियासी हूँ। नदिया में रह के जाने क्यों जमोला बैठती सेला बेला के पास, टोकरी में जैसे कोई मुर्गी उदास। कूटने को नहीं कोदो फिर भी बेला हाथों। अरे माया, हाँ, कूटने को नहीं को दो फिर भी बेला हाथों में। आया मरहान जा रही हो तो मैं जाती हूँ। अच्छा, आज तू जाएगी मरहान पेच लेकर? पहले तो कभी नहीं जाती थी, आज खुद तैयार है मरहान जाने। तू रहने दे, मैं ही जाती। रहने दे। बुधरू मेरे लिए ही छोड़ आया अपना घर। अंदर कभी दो गौर तक नहीं की उसने। जब भी पड़ा सामने चला गया लजाकर। जमोला, जमोला, किसके ख्यालों में खोई है? किसी की भी नहीं। बुद्धू के ख्यालों में खोई है? बता ना। क्या? बुद्धू के ख्यालों में खोई है? उसके ख्याल में क्यों कहूंगी मैं? अच्छा सुन, काकी की तो गई मरहान। हाँ। आज तुझे और बुद्धू को लेके चलो जंगल में। नहीं सुंदरी, अब बहुत काम है। आया ने बोले सारा को ना कूट के रखना। तो तू नहीं जाएगी?
ठीक है, मत जा, मैं जा रही हूँ। हाँ? नहीं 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 नहीं, सुंदरी सुंदरी सुंदरी। तू कह रही है तो चलेंगे ना। अच्छा, मैं कह रही हूँ इसलिए चली। हाँ। मैं तो नहीं जाती। चल। ए ना मुद्रू, कोई गीत गाओ ना। मैं कहीं गाऊं, तुम ही गाओ, दो तो हो। गा दो ना, जब सुंदरी इतना कह रही है तो। अच्छा, सुंदरी कह रही है, तू चाहती है। गा दो ना। ए जमोला का लम्बा, गा दे। जमोला काजे तो गा दे। देखा है तो गा देते। गा दे। हाय हाय बनई डारे ना, मछरी कल्पना बनई डारे ना। हाय हाय बनई डारे ना, मछरी कल्पना बनई डारे ना। गाँव छूट गए संगी, छूट गए खेल खिलौना। गाँव छूट गए संगी, छूट गए खेल खिलौना। सुख में बगला सेत भई गए, दुख में कोयरिया कारी बने डाले ना। हाय हाय बने डाले ना, मछली कल्पना बने डाले ना। हाय हाय बने डाले ना। मुंह से कह नहीं पाती, मगर भाता तो है वो। फागुन में कई बार गया मेरे साथ रान महू बिनने। वो बिखरे सूखे पत्तों में लगा देता था आग। मैं इतना तो समझ ही गई कि आग लगाने में गजब कमाल। मेरा भी बहुत मन करता तीन की। हाय हाय बनई डारे ना, मछरी कल्पना बनई डारे ना। हाय हाय बनई डारे ना, मछरी कल्पना बनई डारे ना। हाय हाय बनई डारे ना, मछरी कल्पना बनई डारे ना। हाय हाय बनई डारे ना, मछरी कल्पना। तू तो बड़ा मीठा गाता है ना जमोला? तू कह रही है तो ठीक ही गाता होगा। पसंद आए तो बोलना, मेरे ऊपर क्यों ढोलती है? तेरी आंखें सब बता देती हैं। देख जमोला, शीतल हवाओं की ये मादक गंध और तेरे चेहरे पे जगमगाते ये टेसू, दहक रहे तेरी आंखों में प्यार की आग से। तू बहुत बकबक करती है, चल सबके घर जा। अरे रुकना, अरे अभी बाकी रुक सुनना। जमोला। ए बुदरू, गोबर मत फैला, रोज जैसा गड्ढे में डाला। जानता है ना, इसी की खाद खेत में डालेंगे
जानता हूँ ना मामा। ओ ठीक से डाल और पेड़ से सल्फी उतार लाना। उधर क्या देख रहा है? चल पेड़ से सेल्फी। हाँ देख, तू दिल लगाकर काज किया कर। सुखमती बहिनी ने बड़ी उम्मीद से देखा है तुझको। हाँ मामा करूँगा काज। ओ अरे बुद्रू, आज तुझे हाट भी तो जाना है ना जमोला के साथ। चला जाऊंगा मामी। नहीं आया, मुझे नहीं जाना किसी लेका के साथ। वो सुंदरी है ना, उसी के संग जाऊंगी। अरे सुंदरी को भी ले जाना। मानतर बुद्रू तो जाएगा इस तेरे साथ हाट। अरे नमक और चाउर भी तो लाना है ना। बुद्रू उठा लेगा। काय रे बुद्रू, उठा लेगा ना? हाँ उठा लूंगा, और तुम जिसे कहोगी उसे भी उठा लूंगा। हाँ? मेरा मतलब है कि और कुछ लाना है हाट बाजार से। अरे और कुछ नहीं लाना। मानतर हाट से अंधेरा होने से पहले लौट आना। जमोला का क्या है, वही है। सुंदरी के साथ गप्पे हाँकती बैठ जाएगी। काय आया, मैं वही हूँ और कब गप्पे हाँकती हूँ। महुआ बिन्ने भी सुंदरी के साथ जाना है, सारे काम भी उसी के साथ करती हूँ, तो ये सब बातें तो करूंगी ना। और कोई तो कोई गया नहीं मेरे संग। अरे आओ रे मोर दाई, मानतर अंधेरा होने से पहले लौट आना। हाँ आजकल बखत ठीक नहीं है। मैं मरान जा रहा हूँ। हाँ। तुम सपाए लोग अपना अपना काज कर लेना। और बुदरू, हाँ मामा। हाँ तू ही झपके सेल्फी उतार लाना। ओ उतार लाऊंगा। ओ आया, मैं तो सुंदरी के साथ ही हाट जाऊंगी। सुंदरी के साथ? हाँ। और किसी के साथ नहीं? और किसी के साथ नहीं, मैं तो सुंदरी के साथ ही हाट जाऊंगी। झपके कहाँ नहीं चलता ना? सुरूज मूड पे आ गया ना, लकड़ी लेकर जल्दी घर पहुंचना है। चल रहा हूँ। ओ उठा। काज करो माँ मतलब जमुला से ब्याह करके। अरे ध्यान कहाँ रहता तेरा? इधरो दिन होगा कोई काज सीखा नहीं तूने, तू यहाँ कैसे रह पाएगा? मैं सीखूंगा मामा, थोड़ा वक्त लगेगा। कितना वक्त लगेगा? क्या जिंदगी बिता देगा सीखने में? कोई 1 साल हो गया तुझे यहाँ पे आए हुए, लेकिन तू झटकाता से। मैं सीखूंगा मामा। ये सब अब नहीं चलेगा। बूझ से उठा लकड़ी और चल। मैं सीखूंगा मामा। मैं
आया। जब मैं थक के आवित रही ते अपन खोख में बोला सुलाए रोहित रहूं तो अपना आचरा से मोर आंसू ना पोछी। हर डारी मोर हर दुख मोर हर पीरा ला। न जाने कतेक दिन हो गए और कतेक रात नहीं खाए हो तोर हाथ के भात हो नहीं सुने हो तोर मुंह से डांट फटकार गारी। आया ये हम मन नहीं लागते। मन करते कि झटले दौड़ के आ जाऊं तोर पार तोर ठंड के तू आ जा मोर पास। मैं तुम्हें जमूला से मिलवाऊं। यहाँ मामा है मामिया है मोर ध्यान रखते तोर तक। फिर भी मोर्ची घबराते आया। तू काला भेज ली मोला लमजना बना के यहाँ कि तू अपन पुत्र ले इसने अकेला छोड़ दे। मैं कहा बोलने आया। बोल बुदरू बुदरू ए बुदरू आयु बुदरू ते आगे कोख में छुपाकर 9 माह देती रही तुझे आकार। धार धार खींचकर आंसुओं से कि तू आए इस पृथ्वी पर भरदुम पंछी की तरह अपने मोहक रूप के साथ। मैंने मंगाए न कुछ चोली लुगड़ा कि निखार सकूं अपनी शोभा। लगूं मैं रानी की तरह तुझे गोद में लेकर। सच में आया। हाँ तू रत की खुशी हुई मर वो आए की। हाँ तेरे आने की तैयारी में तेरे बुबा दौड़ पड़े थे टाइम के घर उसे बुलाने। एक पाँव धरती पर तो दूसरा धरते आकाश पर। एक पाँव धरती ले और दूसरा आकाश। हाँ फिर क्या हुआ बुआ? लंगड़ी घोड़ी पर सवार दाइन अनुभव के सिद्ध मंत्र और लिए आशीषों के औजार आ पहुंची थी झटपट। लंगड़ी फिर फिर तू आया। हाँ हो हे बुआ काजर के कोठेरी माँ चंदा गवागे हो बैरी भैरे बेईमान। काजर के कोठेरी माँ चंदा गवागे हो बैरी भैरे बेईमान। काजर के कोठेरी माँ चंदा गवागे हो बैरी भैरे बेईमान।
उठी थी गोद मेरी, रानी सी मैं फूली फूली, गद गद हंसता तू, चिढ़ाता बाधोरी के बिस्तर को तू। आया मैं इसने हंसा था। हाँ फिर क्या हुई? फिर अपने दूध को रक्त और रक्त को बना अमृत, पिलाया तुझे तेरी अमरता के लिए, अपनी तप छाती पर सुला तुझे, सोख लेती तेरा हर गीलापन, अपनी आंखों को दीपक बना जगाए रखा रात रात भर तेरी रखवाली में, अपनी जांघों की पालकी में सुलाती तुझे कि तेरे सपनों का संसार बढ़ता जाए। साजी आया। हाँ फिर क्या हुआ था? फिर और आंसू भी सूखे थे। हाँ बेटा, साले झाड़ के नीचे उगा ये घास, टूट कर झड़ने लगे हैं पत्ते, अब इस जर्जर काया में नहीं बची तेरे सुख की संभावना, और ना ही तेरी सुरक्षा का कोई तंत्र। सौंपा इसे शमशान को, और गाड़ देना एक पत्थर स्मृति का। आया ऐसा क्यों कहती है? तू ही तो बेचैन मुला लमझना बना के वो मामा किया। क्या मुझे अब वही रहना होगा? मैं नहीं रह सकता तेरे साथ। बोलना आया। जा तू जा, मामा है तेरे, उनके घर रहना है तुझे बेटा बनकर। जा नहीं आया। मुर्जी घबराहट है, मरने लाके पूरे ते अपन बुधरूला इसलिए अकेले छोड़ दे का आया। ये आया बुधरू, अम्मा। बुधरू, बुधरू सो गया क्या है? तेरा मन काम में नहीं लगता है, तू क्या कर संभालेगा? ना काम का, ना काज का, दुश्मन अनाज का। उठा लो गई। करूंगा मामा मैं। तुझे अब तेरे घर वापस भेजना ही पड़ेगा। उठा लकड़ी, ठीक से उठा। चल अरे चल चल तो मामा। चल।
मैं आत्मा अकेली चल पड़ी यात्रा पर। एक सफेद कपड़ा, कुछ साज सिंगार, आग की हांडी है और 4 कंधे हैं देह के साथ। मैं आत्मा अकेली पर मुक्त हूं आवागमन के लिए। देह तू चाह कर भी उठ नहीं सकती। लदे हैं तेरे ऊपर 12 गाढ़ी कांटे। उलझ जाएगी, छिद जाएगी, मगर उठ नहीं पाएगी तू कभी 6 हाथ गड्ढे से। लदे हैं तेरे ऊपर 12 गाढ़ी पत्थर। कोई पुकारे कितना भी पूजे धारण बेली को, आह्वाने धूप अक्षत से। तू मगर लौट नहीं सकती किसी सूरत।
अदृश्य हवा के हल्के झोंके से डोल जाने वाले पीपल पान सी देह और सूर्य किरणों की जरा सी आंच से उड़ जाने वाले ओस बिंदु से प्राण, ओस कर्ण सी हुई अभी अभी जीव आत्मा एक नई बूंद में होने रूपांतरित। कोई एक काया, स्थायी ठोर नहीं जीव आत्मा का। देह का गेह यानी काया की माया छोड़ जीव आत्मा कर गया प्रयाण। देह पर गुदे जल कलश सरई गाछ मचिया के गुदने गए मगर साथ। सरई की छांव में मचिया पर बैठ मिटाएगी थकान जीवात्मा और कलश जल से प्यास बुझाकर हो जाएगी तरोताजा और यात्रा सुखद। जीव तो कर गया प्रयाण, समर्पित अग्नि को देह माटी की। वन के कितने ही वृक्षों ने किया दान लकड़ी का, आम कदम कई और गाछ। लपटों से जले नहीं फिर भी बचे रह गए पैर हाथ आंखें कान नाक। देह माटी से अब किसका रह गया लगा। अदृश्य हवा के हल्के झोंके से टूट झड़ गया ये पीपल का पीत पत्र। जल जाने दो इसे कि जीव आत्मा होकर अनाम आ जाए किसी नई देह की छाया बन, कि मिल सके उसे एक नया नाम। मृत्यु गीत से झलक रहा जीवन का सत्य। आया? बुधरू नहीं आया? बुबा तो आ गए। बुधरू, अरे अरे भैया चल झपले तैयार हो जा, चिप्पी के बिहाव में जाना है ना। हाँ, बुधरू भी जाही। ओ जमोला की आया। हाँ झिटकी के बिहार में नहीं चलना क्या? हाँ हाँ आते छे। बुधरू जा जा झपटे तैयार हो, चल चल। हाँ लेकिन अरे तू जा ना। जमोला, ओ जमोला, हाँ। झपले तैयार हो जा, झिटकी के ब्याह में चलना है। हाँ बैठ सुंदरी। काय वाली से काकी? कुछ नहीं सुंदरी, मैं सोच रही थी कि बरक जमोला का भी बिहार हो जाता ना। मानतर मानतर? मानतर काय काकी? मानतर देव धामी को कुछ और ही मंजूर रहा। रमझाना तो लाए थे ना जमोला के बूबा उसके लिए। हाँ सुंदरी लाए तो थे, मगर जमोला के बूबा ने उसे घर से भगा दिया। हाँ, भगा दिया? जमोला मतलब क्यों? जमोला आया, बुधरू काय दोस्त? अब आया, मैं काय करूं आया? अब मैं काय करूं? जमोला सुन तो। जब बुधरू लई से तब भी नहीं पूछी, अब भगा दिस तब भी नहीं। अब मैं काय करूं आया? अब मैं काय करूं? मैं काय करूं आया? मैं काय करूं? नदी तट पर झूमता मेघना का झाड़, डाल पर लहक कर गा रही कोयल। रोको उसे गाने से आया।
रुकते नहीं जमोला के। पगला जाती हवाएं अक्सर और हो जाती बारिश असमय। डर लगता बरसात से आया कि आंसू रुकते नहीं जमुला के। तू कहती है पहले लुगड़ा और टगली, जाए वो देखने हरा भरा जंगल, पर बता ना आया वो भरोसा करे किस पर। खुले अनंत आकाश में उड़े कैसे वो छोड़कर अपना घोंसला। आया अब कभी लमझाना बतलाना। चुप हो जा माया, चुप हो जा। ओ जमोला की आया। अरे क्यों रोती लेकी? तू जो काजे। मुझो काजे काय किया मैंने? बुबा तुमने बुद्रू को घर पहुंचा दिया। ओ भगा दिया उसे, वो किसी काज का नहीं है। जब भगाना ही था तो लाई क्यों लमझना? मेरे से पूछा कि मेरी मर्जी क्या है? बुबा क्या काम काज से ही परखना होता है? बुबा बुद्रू ना मेरे मन को जीता था। बुबा बुद्रू ना अपने सब कुछ छोड़ के यहाँ आया था। अब तो उसकी आया भी नहीं है। अब तो वो बिल्कुल अकेला हो गया। उसे बुला लो, उसे बुला लो बुबा। चुप हो जा माया, चुप हो जा। तेरे बुबा तो पत्थर है, पत्थर। देखो जमोला के बुबा, जमोला की हालत देखो। तुमने बुद्रू को भगा दिया ना, अब जाओ बुद्रू को वापस बुलाओ और जमोला के साथ उसका ब्याह करा दो। चुप हो जा माया, चुप हो जा। सुखमन चाचा, ओ सुबह चाचा, गांव में शेर घुसा है। शेर? वो बुद्रू से अकेला लड़ रहा है। बुद्रू चलो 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 चलो।
बुजुर्ग बुजुर्ग बुजुर्ग